نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدنا علما اللهم فقهنا في الدين اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما آمين يا رب العالمين. واصحاب اليمين ما اصحاب اليمين اور دائیں ہاتھ والے کیا ہیں دائیں ہاتھ والے ان کی کیا بات ہے. یہ ہیں جو عام گریجویٹس ہیں. گریجویٹ تو یہ بھی کر گئے, گریجویٹ تو کر گئے, جنت کا سرٹیفکیٹ ان کو بھی مل گیا, داخل یہ بھی ہو گئے, مگر ظاہر ہے وہ نہیں ہے کہ ان کو آنر رول ملا. تو کیا بات ہے ان کی دانے ہاتھ والوں کی, اتنی خوش قسمتی ہے ان کی. فی صدر مخدود, بیریوں میں ہوں گے بغیر کانٹوں والی. بیری کا درخت ہوتا ہے نا, اس کے بڑے فائدے ہیں. آپ میں شاید اتنا بیری کا نہیں پتا, پہلے زمانوں میں بھی جب صابن وغیرہ نہیں ہوتا تھا بیری کے پتے ہی ڈال کے, اور آج بھی اگر کوئی جادو وغیرہ ان چیزوں سے کسی کے اوپر شک ہو تو بیری کے پتے ڈال کے اس پانی سے نہانا چاہیے. اچھا, یہ سدرۃ المنتہا بھی جو ہے وہ بھی بیری کا ہی ہے. اس کی کوئی خاص ہی بات ہے نا, اللہ تعالیٰ نے جنت میں بھی اس کو رکھا. لیکن بیری کے ساتھ مشکل یہ ہوتی ہے کہ کانٹے ہوتے ہیں, پر وہاں پہ کانٹوں والی نہیں ہوں گی بیری. اور ایسے کھانے ہوں گے کہ پھل جو ہے پھل ہے مندود, کھانے ایسے ہیں جن میں کیلا ہے جو تہ بتہ, یعنی اتنا ہوگا کہ اوپر سے نیچے تک. یہاں پہ دنیا کے جو ہوتے ہیں درختوں میں کیلے لگے تھے اوپر لگے ہوتے ہیں, یہ اتنے فل ہوں گے کہ اوپر سے نیچے تک کیلے آ رہے ہیں. دنیا میں بھی ایسے گچھے ہوتے ہیں نا, لیکن پورے تھرو آؤٹ نہیں ہوتے, یہ تھرو آؤٹ ہوں گے, ڈھکا ہوگا درخت. آپ کو پتا ہے جنت کے جو درخت ہیں ان کے سب کے تنے سونے کے ہیں, اور جب وہاں سے درخت سے کوئی پھل توڑیں گے تو اس کی جگہ دوسرا پھل لگے گا, اور وہ پھل قریب آ جائے گا ان کے. اگر لیٹے ہیں تو لیٹے میں ان کو مل جائے گا, کھڑے ہیں تو کھڑے تک مل جائے گا, بیٹھے ہیں تو بیٹھے تک مل جائے گا. وَظِلِّ ممدود, اور سائے ہیں. سائے کتنے ہیں, لمبے ہیں سائے. اب انسان سوچتا ہے کہ جنت میں سایوں کی کیا ضرورت ہے جبکہ وہاں پہ تو سورج ہی نہیں ہے, نہ کوئی شمس ہے نہ زمہریر ہے, نہ سردی ہے تو نہ سورج ہے. اب پتہ چلتا ہے کہ نہیں, جنت میں بھی ہو سکتا ہے کہ جہاں پہ جو پتہ چلتا ہے ہمیں کہ اللہ تعالی کے عرش کا جو نور ہوگا اس سے سائے ہوں گے. کوئی نہ کوئی نور تو وہاں پہ ہوگا جس کی وجہ سے سائے بھی ہوں گے, مگر ایسا نہیں ہے کہ کوئی جیسے آپ دنیا کی کوئی گرمی یا کوئی سورج یا کوئی تپش کا سوچیں, وہ نہیں ہے. تو اب یہ سایوں میں بیٹھے ہوں گے آمنے سامنے تختوں پہ, لیکن ظاہر ہے ان کے تخت الگ ہیں ان کے الگ ہیں, اور تکیے لگائے ہوئے یہ بھی بیٹھے ہوں گے. مائیں مسکوب, اور پانی بہتا ہوا اوپر سے نیچے کی طرف آ رہا ہے, یعنی اس میں ہو سکتا ہے کوئی چشمے ہیں جن سے پانی آ رہا ہو, اور مسکوب کے اندر نا زور کے ساتھ ذرا پریشر کے ساتھ بہنا, یعنی پانی کی آپ نے دیکھا ہوگا یہ لوگ یہاں پہ بھی اب یہ چھوٹے چھوٹے ایسے فاؤنٹین ٹائپ کے ہوتے ہیں ان کو چلا دیتے ہیں اور وہ پانی کے گرنے کی آواز آتی ہے کہ بڑا سکون آ رہا ہے. اس کے اندر کیا سکون ہے, خاص بھی نہیں, وہ تو ایک انسان کی اور بودریشن کا سبب بنتے ہیں, لیکن وہ ایک ڈیکوریشن رکھی جاتی ہے, بڑا سکون ہے اس کے اندر. اس لیے کہ انسان جو نیچرل جو اس طرح کے جھرنے سے ہوتے ہیں ان کی آواز سے سکون پاتا ہے, تو وہاں پہ بھی ایسے پانی ہوں گے جو بہ رہے ہوں گے. کتنی خوبصورت نیچر میں انسان ہوگا. وَفَاكِهَةٍ كَثِيرًا, اور پھل ہوں گے جو بہت کثیر تعداد میں, اس لیے کہ دنیا جیسے تو وہ پھل ہے نہیں, ڈفرینٹ پھل ہیں, مگر دیکھنے میں ایسے لگیں گے جیسے یہاں کے. اور ہر پھل کی کتنی کتنی قسمیں ہوں گی,
अब दुनिया में ही सेब की कितनी किस्में ले ले, वहां के तो फलों का अंदाजा ही नहीं हम कर सकते, कितनी किस्मों के फल लाए जाएंगे। और फिर ला मकतुआ ते वला ममनुआ, ना तो उनका कोई सीजन खत्म होगा कि जी अब नहीं मिल सकते फल। अब वाटरमेलन है वो देखे ना आप, सर्दियों के अंदर नहीं आपको मिलेगा, आम है आपको सर्दी में नहीं मिलेगा। तो हर एक फल का एक मौसम होता है, अगर मिल भी जाए कोल्ड स्टोरेज से तो फिर भी उसका वो जायका नहीं होता, वहां पे ऐसा नहीं। और ममनुआ भी कुछ नहीं कि ये वाला फल नहीं खाना, जैसे आदम अलैहिस्सलाम को मना कर दिया गया था ये नहीं खाना आपने, वैसा भी नहीं है कि ये नहीं खाना, ना ये होगा कि अब तकल्लुफ करें कि अब कैसे एक ले लिया तो अब दूसरा कैसे लें, वो भी नहीं चीज होगी, रोका नहीं जाएगा, आराम से खाएंगे। ये भी नहीं कोई शर्म आ रही है दो खा लिया तो अब तीसरा खाया तो क्या कहेगा कोई, वो भी नहीं। इंसान दुनिया में कितना चाहता है ना कि ऐसा माहौल मुझे मिल जाए, काश ऐसा हो जाए, हर कोई स्ट्राइव कर रहा है इसके लिए, मेहनत करता है कि काश ऐसा हो जाए। फिर जब पैसे जमा कर लेते हैं तो चाहे चार दिन के लिए जाएं, ऐसा माहौल चाहते हैं कहीं ऐसा मिल जाए। एक रिजॉर्ट का वो कोई एड दिखा रहे थे तो उसके अंदर उन्होंने दिखाया, यही सोच रही थी कि देखो सुभान अल्लाह ताला इंसान की नेचर को कितना जानता है कि इंसान को किस चीज से मजा आता है। तो उन्होंने दिखाया एक मियां बीवी बैठे हैं, एक रिक्लाइनर्स पे बैठे हैं और बीच है और उन्होंने साथ बास्केट रखी हुई है और बास्केट में खाने पीने की चीजें और साथ सुभान अल्लाह देखें, ये तो खैर दुनिया की बातें हैं तो इसलिए ऐसा है, उन्होंने शराब के जाम रखे हैं और दोनों शराब पी रहे हैं, वो भी उठाए हुए हैं उन्होंने और रिलैक्स कर रहे हैं और सामने पानी है और अच्छा सा माहौल है और फ्रेश एयर है और उसके अंदर वो बड़ा उनको दिखा रहे हैं कि देखो कितना इनको मजा आ रहा है। सुभान अल्लाह, ये इंसान की जो तस्वुर के अंदर छोटी सी एक जन्नत आ सकती है ना, वो तरह अपनी बनाने की कोशिश करता है दुनिया में, तो वो जन्नत जो तस्वुर में ही नहीं आ सकती, उसके हुसन का अंदाजा आप कर सकते हैं। लेकिन वही चीजें जो अल्लाह ने कुरान में कही है ना, साथी भी है, मसनद भी उन्होंने दिखा दी कि ऐसे रिक्लाइनर में बैठे हुए, शराब भी थी और उसने बास्केट भी रखी हुई थी जिसके अंदर वो फल थे और आगे पानी भी था, वही चीजें सुभान अल्लाह एग्जैक्टली। कि इंसान अपना जिस तरह से चाहता है ना कि इसमें मैं रिलैक्स करूं, इसमें मुझे मजा आएगा, वो कुरान ने बता दी है, देखो ये चीजें वहां पे हैं, तुम यहां पे ये चाहते हो ना, यहां पे नहीं मिल सकते। अगर चार दिन के लिए चले भी गए, अब वो बैठे हैं और बड़े खुश हो रहे हैं दोनों बैठ के, यानी साथी का वो जो तस्वीर हमारे दिल में होता है ना कि कहीं पे भी जाए तो अगर साथी कोई नहीं, अकेले जाने का क्या फायदा, वो उन्होंने दिखाया वहां पे सुभान अल्लाह। मैंने कहा अल्लाहु अकबर, इंसान अपने लिए वही चाहता है, अल्लाह ने देखो कितनी हसीन जन्नत दे के वहां पे, यहाँ पे तो उनमें शायद थोड़ी देर में शराब पी के पता नहीं क्या बोलने लगे और क्या उनके दिमागों की हालत रह जाए और कितने लड़ाई झगड़े शुरू हो जाए, देखो अल्लाह ताला ने कंप्लीट कर दिया, कुछ तुम्हें तकलीफ नहीं वहां पे, कोई तकलीफ की बात सुनोगे ही नहीं, कोई दुख की बात नहीं आएगी, और तो और दुनिया में और नहीं किसी की, आपस में नहीं भी सही तो किसी की सुन लेते हैं, फलां के साथ ये हादसा हो गया, फलां दुनिया में फलां जगह पे ऐसा हो गया, इंसान का दिल इतना खराब होता है कि उसका कोई चीज का मजा नहीं रह जाता। कि देखो सुभान अल्लाह, कोई चीज टच नहीं करेगी ऐसी जो उसको कभी तकलीफ दे, अल्लाह हमारे अमल तो ऐसे नहीं, अल्लाह ताला तू अपनी रहमत से हमें ऐसी जन्नत में दाखिल कर देना। वह फुरुशिम मरफुआ, और निशिस्त गाय होंगी जो ऊंची होंगी, यानी ये भी पता चलता है कि हो सकता है उनके ड्राइंग रूम है ये, या उनके बिस्तर है ये, या उनकी जो सीटिंग है वो ऊंची होगी, ये पता चलता है कि 80 साल की मसाफत तक चलता रहेगा, इतनी वसी होगी। अब इवन यहाँ पे ये भी बताया गया कि जो जन्नत में अदना जन्नती है उसके जो महल होगा वो 2000 साल की मसाफत तक होगा, 2000 साल की, अल्लाह अकबर, इतना तो खैर 2000 साल की मसाफत तो कितनी होती, यानी 2000 साल तो चलता रहे, इतनी कोई जिंदगी भी नहीं है, वो पूरी जमीन का भी चक्कर काट लेगा अगर इतना चले, वहां एक महल इतना होगा तो वो कितनी उसकी लंबाई होगी, कितनी उसकी चौड़ाई होगी और वहां तक वो देख सकेगा, ये भी है, हम तो अगले कमरे में नहीं देख सकते, झांक सकते कि क्या है उनसे, मतलब ओझल है, वहां तक वो देख सकेगा और उसमें इंजॉय करेगा,
उसमें उसकी सारी आराइश का और आसाइश का सामान होगा। अब सुभान अल्लाह, एक महल अगर उसका ऐसा होगा तो बाकी चीजें कैसी होंगे, बागात कैसे होंगे जो उसको मिलेंगे, और महल्लात कैसे होंगे। और एंजॉय करने के लिए ये नहीं है कि आज जिंदगी खत्म हो जाएगी, कैसे इतना एंजॉय करूं, नहीं, जिंदगी भी नहीं खत्म होनी, वो भी एंजॉय करते ही जाओ, मजा करते ही जाओ। अल्लाह अकबर। जिन्हें अभी हातिम में एक हदीस है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जन्नत में एक परिंदा है जिसके 70,000 पर हैं, जन्नती के दस्तरखान पे वो आएगा और उसके हर पर से एक किस्म का खाना निकलेगा, जो दूध से ज्यादा सफेद होगा, मक्खन से ज्यादा नर्म होगा, शहद से ज्यादा मीठा होगा, फिर दूसरे पर से दूसरी किस्म का निकलेगा, इसी तरह हर पर से एक दूसरा जुदा जुदा से खाने निकलेंगे, फिर वो परिंदा उड़ जाएगा। सुभान अल्लाह, यानी वो उड़ भी जाएगा और वो खाने भी उससे निकलेंगे। ये भी बताया गया कि वो जन्नतियों का दिल जिस परिंदे को खाने को चाहेगा वो उसके सामने आ जाएगा, वो जितना चाहेगा उसके पहलू का गोश्त पसंद करेगा, खाएगा, फिर वो परिंदा उड़ जाएगा और जैसा था वैसा ही हो जाएगा। अल्लाह अकबर। और फिर अल्लाह ताला ने फरमाया ये इनके बारे में कि कैसे इनके इनकी नशिस्तें कैसी होंगी, ऊंची होंगी, हमेशा ऊंची नशिस्त इंसान को अच्छी लगती है। आप देखते हैं कि बिस्तर वगैरह भी ऊंचे ऊंचे रखे जाते हैं, ऊंचे ऊंचे बनाए जाते हैं, तो वो ऐसी नशिस्तें उनके लिए होंगी। इन्ना अंशअनाहुन्न इंशाअन, हमने पैदा किया उनको खास तौर पे पैदा करना। ये भी जन्नत की औरत है, जो हो सकता है दुनिया की औरत कोई दोबारा से पैदा किया जाए, खास तौर पे बनाया जाए, क्योंकि जो हमारे हाल हुलिए दुनिया में है इस तरह के हाल हुलिए नहीं होंगे जन्नत में। जन्नत में एक इंसान की उम्र भी, जैसे दुनिया के अंदर तो इंसान ढल जाता है, बूढ़ा हो जाता है, जो बूढ़े भी हैं वो भी औरतें भी नौ उम्र कर दी जाएंगी, और वहां पे हुस्न यूसुफ मिलेगा, इतना हुस्न मिलेगा, मर्दों के लिए भी हसीन तरीन होंगे और औरतें भी, तो ये वाली चीज नहीं होगी जो दुनिया की है। तो औरतों को भी दोबारा से पैदा किया जाएगा, या फिर ये है कि हुरें होंगी, फजालना हुन्न अबकारा, तो बनाया हमने उनको कंवारियां, जैसे पहले आया था कि किसी ने उनको छुआ नहीं होगा कभी, वो कंवारी होंगी, और जब उनसे उनका शौहर ताल्लुक भी कायम करेगा तो उसके बाद फिर वो कंवारी हो जाएंगी, यानी कभी वो हमेशा वर्जन ही रहेंगी। और उबन अतराबा, वो ऐसी होंगी जो खामनों को प्यारी, ये औरब का मतलब ये होता है असल में कि जो दिल लुभा लेने वाली, वो पसंद आएगी उसके खामिद को, उसकी नेचर ऐसी होगी, उसकी बोलचाल ऐसी होगी, उसकी उठान ऐसी होगी, जैसे दुनिया में भी हर एक को, हर आदमी को डिफरेंट औरत पसंद होती है। कोई कहता है कि भाई मुझे मतलब मिसाल के तौर पे गोरी चाहिए, कोई कहता नहीं मुझे सांवली पसंद है, कोई कहता है नहीं उसकी आंखें ऐसी होनी चाहिए, कोई कहता नहीं ऐसी होनी चाहिए, जैसे वो चाहते, जैसी उसको दिल को अच्छी लगती है। इसी तरह कुछ लोगों को बड़ी हंसनी बोलने वाली अच्छी लगती हैं, कुछ लोगों को ये चीज ही नहीं अच्छी लगती, वो कहते हैं जरा खामोश होनी चाहिए, कुछ लोगों को बड़ी इल्मी गुफ्तगू करने वाली अच्छी लगती, तो जिस तरह का उसकी चाहत होगी वो उसी तरह की होगी। इसके पर कहा गया अतराबा, यानी हम उम्र भी, और सिर्फ उम्र में एक जैसी नहीं होंगी, बल्कि जैसा उनका इंटेलेक्ट होगा वैसी ही होंगी, जैसी उनकी दिलचस्पी होगी, जिस तरह की वो चाहते होंगे, परफेक्ट मैच जिसको कहते हैं ना, वो होंगी, जैसा इसके ज़ेहन के अंदर है कि ऐसी मुझे पसंद है। तो इसमें ज्यादातर ये होता है कि एक एज करीब करीब हो तो ज्यादा इंसान दूसरे को बात को समझ सकता है। तो ये ऐसी होंगी कि वाकई शोहरों को पसंद आने वाली होंगी, जिससे शोहर मोहब्बत करे वो ऐसी होंगी, और वो भी अपने शोहरों से मोहब्बत करती होंगी, ये नहीं करते होंगे कि उनकी बुराइयां करती फिरे, बल्कि उनसे मोहब्बत करने वाली होंगी बहुत ज्यादा। हजरत उम्मे सलमा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुछ सवाल किए थे, तबरानी में यह हदीस आती है
कि फरमाया या रसूल अल्लाह हूर ऐन की खबर मुझे दीजिए। आपने फरमाया वो गोरे रंग की हैं, बड़ी बड़ी आंखों वाली हैं, सख्त सियाह और बड़े लंबे बालों वाली हैं, जैसे गिद्ध का पार होता है इस तरह, यानी उनके बाल इतने लंबे होंगे और जेट ब्लैक होंगे। ठीक है, तो मैंने कहा लुलुम मकनून की बारे में बताएं कि वो कैसी होंगी। तो आपने फरमाया दिन की सफाई और जोत इनकी उनकी सफाई और जोत मिसल उस मोती की है जो सीप से अभी अभी निकला हो, जिसे किसी का हाथ भी ना लगा हो। मैंने कहा खैरात और हिसान की क्या तफसीर है। आपने फरमाया खुश खल्क होंगी और खूबसूरत होंगी। मैंने कहा बैदुम मकनून की क्या है। फरमाया उनकी नजाकत और नरमी अंडे की उस झिल्ली की माने होंगी जो अंदर होती है। मैंने कहा उरुबन अतराबा के माने क्या है। फरमाया इससे मुराद दुनिया की मुसलमान जन्नती औरतें हैं जो बिल्कुल दुनिया में बूढ़ी हो गई, अल्लाह ताला ने इनको नए सिरे से पैदा किया और कंवारियां बना दिया और खावन की चहीतियां बना दिया और खावनों से इश्क करने वाली बना दिया और हम उम्र बना दिया। मैंने पूछा या रसूलल्लाह दुनिया की औरत अफजल है या हूरे ऐन। आपने फरमाया दुनिया की औरतें हूरे ऐन से बहुत अफजल हैं, जैसे अस्तर से अबरा बेहतर होता है, यानी जो नीचे वाला ना अस्तर, पिछली दफा भी हमने पढ़ा था ना अस्तर, यानी जो इनसाइड होती है किसी भी बिस्तर की, उससे ऊपर वाली हमेशा अच्छी होती। आपने देखा होगा अंदर तो वो पता नहीं क्या क्या फोम और क्या क्या चीजें भर देते हैं, जो भी बेकार चीजें अंदर भर देते हैं और ऊपर को खूबसूरत बनाते हैं, क्योंकि वो तो सब देखते हैं। तो जैसे वो होता है हूरे ऐन से इतनी ज्यादा ये अफजल होंगी जो दुनिया की औरत होगी जन्नती। मैंने कहा इसकी फजीलत किस वजह से है। फरमाया नमाजें रोजे और अल्लाह की बातें, अल्लाह ने उनके चेहरे नूर से और इनके जिस्म रेशम से संवार दिए, और ये गाना भी गाएंगी अपने शौहरों के लिए, इनकी कंगियां सोने की होंगी, इनके जेवर होंगे, और ये गाना गाएंगी कि हम हमेशा रहने वाली हैं, कभी मरेंगी नहीं, हम नाज और नेमतों वाली हैं, कभी सफर में नहीं जाएंगी, हम अपने खामदों से खुश रहने वाली हैं, कभी रूठेंगी नहीं, खुश नसीब वो लोग हैं जिनके लिए हम हैं और खुश नसीब हैं हम कि हमारे लिए वो हैं, यानी वो कितनी कंटेंटेड होंगी। तो फिर अगर तुम्हें सलेमा ने पूछा या रसूलल्लाह इन औरतों के दो दो तीन तीन चार चार खामिंद होते हैं उनको क्या होगा, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये अगर वो भी जन्नत में गई और उनके सब खामिंद भी जन्नत में गए तो फिर यानी ये किसको मिलेंगी, ये उनका सवाल था। तो आपने फरमाया कि उस औरत को इख्तियार दिया जाएगा जिसके साथ चाहे रहे। देखिए ये जन्नत में कोई जोर जबरदस्ती नहीं, जो इंसान पसंद करेगी तो ये उनमें से उसको पसंद करेंगी जो उनके साथ बेहतरीन बर्ताव करता था। तो अल्लाह ताला से कहेगी परवरदिगार ये मुझे अच्छी तरह रखता था, मुझे इसके निकाह में दे दे। फिर आपने फरमाया उम्मे सलमा उसने खुल्क जो है ना अच्छा अखलाक दुनिया और आखिरत की भलाइयों को लिए हुए, यानी सारी भलाइयां इसमें सिमट जाती हैं। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जन्नत में जो जाएगा वो अल्लाह की कसम तुम जितना दुनिया में अपने घर वालों को और अपनी बीवियों को पहचानते हो इससे ज्यादा जन्नत वाला जो है अपने घरों को और अपनी बीवियों को पहचान ले। और एक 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 जन्नती की 72-72 बीवियां होंगी, इनमें जो अल्लाह ने बनाई हैं हूरें वो भी होंगी और दो बीवियां जो दुनिया की औरतें वो भी होंगी, और ये सबसे ज्यादा फजीलत रखने वाली होंगी। और जिसके पास भी जाएगा उसके मुंह से यही निकलेगा कि रब की कसम तुमसे बेहतर तो जन्नत में कोई चीज और है ही नहीं, और ना मेरी मोहब्बत तुमसे ज्यादा किसी और से है। और अल्लाह ताला आदमियों को भी बहुत ज्यादा ताकत दे देगा, जैसे खाने पीने की है इसी तरह और चीजों की भी ताकत मिलेगी। तो ये जो औरतें होंगी ये अपने खामनों की महबूबा भी होंगी, दुनिया की जो औरतें इनको मिलेंगी ये ऐसी अपने खामनों की महबूबा भी होंगी और खामिंद भी इनको, और ये भी अपने खामनों से मोहब्बत करने वाले होंगे वो भी करेंगे। अरुबा उस औरत को भी कहते हैं जिस जो अपने खामिंद का दिल मुट्ठी में रखे, और ये भी इससे मुराद है कि जो खुश कलाम हो अपनी बातों से अपने शोहर का दिल मोह लेती है, और ये जब बोलेंगी तो ऐसे लगेगा फूल झड़ते हैं और नूर बरसता है। और अतराबा यानी जैसा खामिंद चाहेगा, जैसे उसको जिस तबीयत की औरत चाहिए है, जैसे अखलाक की वो वैसी ही होगी।
और उनके अंदर कोई हसद नहीं होगा, कोई एक दूसरे से बोग्ज नहीं होगा। ये भी बताया गया कि अतराबा में है कि वो आपस में भी हम उम्र होंगी, यानी आपस में हम उम्र होने से ये होगा कि दुनिया में औरत को बहुत ज्यादा होता है ना कि मैं छोटी रहूं और मैं दूसरे से छोटी हूँ, तो वहां पे सारी हम उम्र, कोई ये मसला ही नहीं है कि भाई कौन बड़ी है और कौन छोटी है। अल्लाह अकबर। तो ये अपनी सुरीली आवाज में गाएंगी भी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बुखारी और मुस्लिम की रिवायत है कि पहली जमात जो जन्नत में जाएगी उनके चेहरे जो होंगे वो 14वीं रात के चांद की तरह रोशन होंगे, और उनके बाद वाली जमात के चेहरे जो होंगे वो चमकदार सितारे की तरह होंगे। देखें 14वीं रात के चांद में और सितारों में फर्क है ना, कोई तो साबिकून है तो कोई असाबुल यमीन है। ये पखाने से, पेशाब से, थूक से पाक होंगे, इनकी कंगियां सोने की होंगी, इनके पसीने मुश्क की खुशबू वाले होंगे, इनकी अंगीठियां लूलू की होंगी, इनकी बीवियां हूरे अईन होंगी, इन सब के अखलाक मिसल एक ही शख्स के होंगे, ये सब अपने बाप आदम अलैहिस्सलाम की शक्ल पर 60 हाथ लंबे कद के होंगे और बगैर बाल के होंगे, गोरे रंग वाले होंगे, खुश खल्क होंगे, खूबसूरत सुरमा लगी हुई जैसे आंखें होती वैसे होंगे, 33 साल की उम्र के होंगे और मजबूत जिस्मों वाले होंगे। जैसे आप कहते हैं ना कि एक मजबूत मर्द के लिए क्या अच्छा चीज होती है कि उसका स्ट्रॉन्ग बॉडी हो, लेकिन जिस उम्र में भी वो दुनिया से उनका इंतकाल हुआ था वहां पे यंग ही होंगे, और जहन्नमी भी इसी तरह होंगे, वो भी यंग ही होंगे। लिए असहाबिल यमीन, असहाबे यमीन के लिए ये हैं, सुल्लतुम मिनल अव्वलीन व सुल्लतुम मिनल आखिरीन, ये पहलों में से भी बहुत होंगे और बाद वालों में से भी बहुत होंगे। ये वो हैं जो जस्ट पास होंगे, यानी हो सकता है इन्होंने इनसे बुराइयां भी हो गई हों, भलाइयां भी हो गई हों, नेकियां भी करते थे, लेकिन कहीं कोई ऐसे इतनी बहुत ऊंचे पाए की नहीं करते थे, साबिकून जैसी दरमियाने दरमियानी से ही चलते थे, तो इनको भी फिर दरमियानी चीज मिलेगी, और वहां पे तो हमेशा रहना है ना, तो जो एक दफा स्टेटस बन गया बस वही है, फिर ये नहीं है कि कोई बार बार चेंज हो। अल्लाह अकबर। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि मेरी उम्मत में ऐसे लोग होंगे जो मैंने जैसे आपको पहले बताया था 70,000 लोग बगैर हिसाब किताब के जन्नत में दाखिल होंगे। तो ये सुनकर उकाशा बिन मोहसिन, उनकी पहले भी बात बताई थी, ये खड़े होकर और फरमाया कि या रसूलल्लाह आप अल्लाह से दुआ करें मुझे इन्हीं में से कर दे। आपने दुआ की, फिर एक और आदमी खड़ा और कहा अल्लाह के रसूल मेरे लिए भी दुआ करें। आपने फरमाया, उकाशा जो था वो सबकत ले गया। तो आपने फरमाया लोगो तुम पर, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लोगों अगर तुमसे हो सके तो उन 70,000 में से बनो जो बगैर हिसाब किताब जन्नत में जाएंगे, वरना कम से कम दाएं वालों में से तो हो जाओ, ये भी ना हो सके तो किनारे वालों में से तो बन जाओ। किनारे वाले वो हैं जो जस्ट पास, जैसे होता है ना एक नंबर से पास हो गया तो शुक्र अदा करता है, ये शुक्र है पास तो हो गई मैं, मगर 33 नंबर पास होने के तो 34 ही आए, 34 आ गए, शुक्र है मैं पास हो गई बस। तो आपने फरमाया फिर कम से कम किनारे वालों में से ही हो जाओ, दाएं वालों में से नहीं हो सकते। तो इसलिए कोशिश यही करनी है कि आला से आला हो, कहीं तो जाके फिर पीछे होंगे। वैसे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया कि जब भी दुआ करो तो बेस्ट की दुआ करो, जन्नत अल फिरदौस की दुआ करो। तो हम साबिकून की दुआ करते हैं, अल्लाह हमें साबिकून में से बनाना। अब इसके बाद अच्छा एक बात और, बाज लोग इस पर इतराज करते हैं हूरों की इतनी बात क्यों की गई, इतनी क्यों ऐसे कही गई, इतनी खोल खोल के क्यों बयान की गई। हमें इस तरह की इतराजात करने से पहले जरा थोड़ी देर के लिए सोच लेना चाहिए कि हम इतराज किसके कलाम पे कर रहे हैं। कुछ समझ आती है हमें कि हम किस पे इतराज कर रहे हैं,
पिछली दफा भी मैंने ये बात बताई थी कि हम जब हूरों की बात के ऊपर इस कदर तिलमिलाने लगते हैं, तो उससे पहले हम ये देख लें कि पहले हमने जाना किधर है। उनके ऊपर हसद करने से बेहतर है कि हम अपनी जन्नत की तो सिक्योरिटी करें, उसको तो सिक्योर करें। बात की ये बात है कि हूरे हैं या क्या है, वो तो अल्लाह ने सारा गिल निकाल ही देना दिल से। कोई हसद रहना ही नहीं है, कोई बुग्ध रहना ही नहीं है, परवाह भी नहीं होनी, कोई परेशानी नहीं होगी वहां पे। जब कोई परेशानी नहीं होगी तो फिर क्यों यहाँ पे बैठे हुए हूरों के ऊपर ज्यादा डिस्कशन है और अपनी जन्नत में जाने की कोई फिक्र नहीं। तो और अल्लाह ताला ने जो बताया है वो मर्दों के लिए बताया क्योंकि उनको इंसेंटिव देना है, तो फिर हमें ये इतराज करने की क्या बात है। याद रखिएगा एक बात कि अल्लाह ताला से ज्यादा गयूर कोई नहीं है, गैरत वाला कोई नहीं, और अल्लाह से ज्यादा हया वाला कोई नहीं। तो अल्लाह ताला से हम अल्लाह माफ करे, अल्लाह ताला माफ करे, हम कोई ज्यादा हया वाले नहीं है। और ये क्यों बता दिया, ये क्यों ऐसे कह दिया गया, इतनी इनकी खोल खोल के क्यों बातें बताई गई, वो बहुत ज्यादा हया वाला है। और अगर उसने बताई है तो हक है ये भी, ना मुझे ना आपको कोई इसके ऊपर मुंह बनाने की जरूरत है, क्योंकि हम फिर मुंह किसके ऊपर बना रहे हैं। ठीक है, अगर आपको नहीं पसंद आती हूरे, ना पसंद आए, कोई हमें उनसे मोहब्बत करने की तो ऐसी कोई नहीं खास कहा गया, और कम से कम ऐसी बातों पे इतराज तो ना करें। सुभानकल्लाहुम्मा वबिहमदिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।